लगी हुई है। इनसे ही पूछते हैं भाई क्या लियो, ये बहुत अलग लग रहा है। नहीं है आपके पास से? पीसी लियो, कहाँ से आए हो सबसे पहले बता दो। उत्तराखंड से। उत्तराखंड से आए हो, तो ये जो शानदार सा पीसी है क्या यूज करने वाले हो भाई इस पे? इसमें अपनी वीडियो एडिटिंग है, गेमिंग है। वीडियो एडिटिंग 3060 यूज किया है, आगे अपग्रेड कर देंगे। अपग्रेड करोगे यार। बाकी ओवरऑल पीसी तो काफी बढ़िया लग रहा है। ROG सीरीज भाई, वही देख सकते हो लोगो यहाँ पे ग्लो कर रहा है, कितना शानदार लग रहा है। और वो कौन का यहाँ पे लगा हुआ है ये मतलब डिस्प्ले बेसिकली। क्या गेम फेम खेलते हो क्या? हाँ, गेम्स वगैरह का। चलो सही यार, कांग्रेचुलेशन। तो उत्तराखंड से पीसी खरीदने आए हो? हाँ जी, आपकी हमारी वीडियो देख करके सब्सक्राइब करते हो हमें? हाँ, सब्सक्राइब पहले से कर रहा हूँ। चलो सही यार, इन्होंने सब्सक्राइब किया तो देखो इनको इनका शानदार सा पीसी मिल चुका है। तो आप भी आ जाना और ऐसा ही शानदार पीसी लेकर के जाना इन्फिनिटी गैजेट।